देखिए हमारा स्क्रैप निकल रहा है। अब देखिए इससे सारे से स्क्रैप निकाल रहे हैं हम। ये हमारा कॉपर निकला। ये हमारा कॉपर निकला। ये कॉपर देखना कितना बेहतरीन तरह से हमारा कॉपर निकल आ रहा है सिर्फ सिंगल कट देने के बाद। ये देखिए ये सारा कॉपर ही है, ये टोटल वेस्ट वायर से कॉपर है।